अस्सलामुअलैकुम। ये जो आप गाड़ी देख रहे हैं ये ES है 300। गाड़ी में एक मसला आ रहा है कि गाड़ी में ये आप अगर इसको स्टार्ट करते हैं तो ये इसी तरह करता है इसका इंजन। ये आप देख रहे हैं गाड़ी मिस फायर कर रही है। और इसका जो सबसे आसान तरीका मिस फायर तलाश करने का या चेक करने का वो आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। ये आप देखेंगे तो अगर मिस फायर कर रहा होगा तो आप पीछे इसके सिलेंसर पर आएँगे तो यहाँ पर वो ये शायद आपने सुना भी हो कि इसमें इसकी आवाज़ आएगी फक फक की तरह। और ये आपको इसको लाइव डाटा में चेक कराता हूँ। ये आपने रीड डाटा स्ट्रीम में चले जाना है और यहाँ से आपने ये आपको लाइव डाटा में ये मिल जाएगा कि मिस फायर काउंट। तो ये मैंने मिस फायर काउंट इसका निकाला हुआ है। ये आपके सामने मिस फायर काउंट है। यहाँ से मैं ओके करूँगा। अगर जो हमारी कोईल या हमारा प्लग जो ख़राब होगा तो वो यहाँ से मिस फायर का डाटा दे रहा होगा। अगर आपके साथ भी इस तरह का इशू है तो आपने भी ये चीज़ें लाजमी तौर पर चेक करनी है। ये आप देख रहे हैं कि ये 6 नंबर जो उसकी कोईल है ये देखें ये कितना ज़्यादा मिस फायर कर रही है। दूसरे सब ओके, लेकिन ये 6 नंबर जो कोईल है ये हमारी मिस फायर कर रही है। तो अगर आपके साथ भी इस तरह इशू है तो आपने भी ये चीज़ें चेक करनी है।